अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, जनाब आज अपने फार्म की एक पट सेल करने लगे हैं। माशाल्लाह बहुत ही कमाल की चंगी पट है। माशाल्लाह शौक वाली जनाब वो बाहर चेक करे 3 महीने की पट है। सब तो पहले जनाब अपने जानवर माशाल्लाह चेक करो। 10 जानवर जनाब किते और एक बकरा माशाल्लाह। तो इन्हों की फार्मिंग जनाब स्टार्ट की हुई अल्लाह का हुक्म जनाब, क्योंकि पहला साल है। आस्ता आस्ता जनाब बेहतरी हो जाती, लेकिन पहले साल माशाल्लाह स्टार्टिंग है। बकरियाँ माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सारियाँ क्रास हैं, दोबारा क्रास हैं। पहला सूआ जनाब असी वेच चुके हैं। तो एक पाठ माशाल्लाह जनाब चेक कराने भाई ने बड़ी शौक है। डॉक्टर बकरा जी माशाल्लाह ये अपने फार्म की पाठ है जनाब। अपनी सदाबार बकरी की जनाब पाठ सेल करनी है। ऐस बकरी की माशाल्लाह पाठ सेल करनी है। पाठ भी भाई मैं चेक रहना। पहला नंबर जनाब तुम माशाल्लाह जानवर चेक करो और कमेंट करके ज़रूर दसो कि जनाब जानवरों की सेहत किस तरह है जनाब, पहले बेहतर है या नहीं बेहतर है जनाब। माशाल्लाह 10 बकरियां और एक ब्रीडर है जनाब। आप जो शौक किया होया तो बाकी ऐस बकरी की पाठ जनाब सेल करनी है। ये सदा बहार बकरी जनाब ये भी माशाल्लाह इनू महीने हो गया दोबारा क्रास हुई नू। तो ये माशाल्लाह ये भी अल्लाह के हुक्म नाल सही मौसम महसूस है। तो बाकी माशाल्लाह 40 इंच बकरी का कद है। ये हुण 3 सूआ जनाब इस पेट किया है। पहला दूआ सूआ की पाठ तुम चेक करा रहे हैं। ए माशाल्लाह पाठ है जनाब। हाले तकरीबन 3 महीने जनाब, 3 महीने तो कुछ 5-7 दिन है जनाब। इस टाइम उम्र पई है 5 तो 7 दिन। 3 महीने च उम्र माशाल्लाह पई है। बड़ी कमाल की शौक वाली पाठ है, चिट्टे ताल की सोहनी पाठ है। तो बस किसी मजबूरी मत जनाब सेल कर लगे हैं। जेडे भाई ने जनाब चाहिए हो जनाब रब्ता नंबर तुम दस देने 0300 पूरा 78 74 260 0300 8 61 71 529। ये रब्ता नंबर है जनाब। इस रब्ता करके खरीद सकते हैं। अजमल गोट फार्म हासिलपुर। वैसे माशाल्लाह अपने को हर तरह के जानवर अच्छी तो अच्छी क्वालिटी दे होंगे, लेकिन ये वाली पट्ठ अपने माशाल्लाह अपने फार्म की अपने शौक की पट्ठ है। तो यदी कीमत जनाब जी गल करिए कीमत यदी अगर फार्म पर जाओ लोग बड़ा ज़्यादा रेट करते हैं, लेकिन ये 52,000 जनाब असी रेट कर रहे हैं। 52,000 जो भाई खरीदना चाहता है रब्ता नंबर जनाब तुम दस दिता है, उससे रब्ता करके खरीद सकते हैं। अल्लाह के हुक्म अच्छे लफ्ज़ों में याद रखो। बकरी बनसी इंशाल्लाह 42-43 इंच काद कराने वाली नस्ल है जी, अगर तुम शौक नाल पाल सो। अल्लाह हाफिज़।